झुग्गियां हैं, जब तोड़ने आएंगे ना तो पूरी पूरी गली ना एक हो जाएगी, हम वहाँ सारा गेट बंद तो चलिए शुरू करते हैं। कर देंगे, तोड़ने नहीं देंगे। जब पुलिस वाले आ जाए, जब मोदी आ जाए, जब रेखा आ जाए, हम तोड़ने नहीं देंगे। अच्छा, उनको सिखा रिया है। उनके सिर माथा फोड़ देंगे। बोल देना जो लाइव देख रहा ना, मोदी का भी सर फोड़ दूंगी। गोद लेगा क्या बच्चों को मोदी? बच्चे कितने कितने? बच्चे भी उतने ही करिए जितने पालने में सक्षम हो। उसे क्या टेंशन? हमें तो उसे क्या टेंशन है? वो मोदी पाल रहा है क्या बच्चों को? ये बताओ। कौन है? कहाँ से आते हैं? ये है झुग्गियों में एसी लगी हुई है और कहने को ये गरीब है। तो प्लीज मैं आप लोग से हाथ में विनती करता हूं, आप लोग इंडिया से हो और बीजेपी भाजपा मोदी सरकार को जितने भी चैनल बन पाए अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसा वीडियो आप तक आता रहे। वीडियो को लाइक कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए।